Today we will unwrap 3-piece suit from Asim Jofa from its Vasl-e-Yaar collection. ये बहुत ही खूबसूरत रेड कलर का लहंगा है. इसके अंदर हमें दी गई हैं 20 एम्ब्रॉयडर्ड कलीज़. कलियों का काम बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही बारीक और बहुत ही डिटेल किया गया है. काम गोल्डन से है और बहुत ही खूबसूरत और बहुत ही लग्जरियस शिफॉन मटेरियल के ऊपर है. The length of the lehenga is it's around 2.75 meters. साथ ही में हमें 4 मीटर का एम्ब्रॉयडर्ड बॉर्डर दिया गया है इसके लहंगे के लिए. The embroidered border is very pretty, the work is very elegant and it looks very beautiful. एक और बॉर्डर दिया गया है but it's relatively bigger. ये भी 4 मीटर का हमें दिया गया है. इस पे बहुत ही खूबसूरत बंच वर्क हुआ है. Here we have beautiful embroidered sleeves with borders. इसके बॉर्डर्स पे भी बहुत ही खूबसूरत गोल्डन वर्क हुआ है, बहुत ही बारीकी के साथ. इट्स ऑन लग्जरियस शिफॉन एंड यू कैन सी स्लीव्स के ऊपर बहुत ही खूबसूरत जगह जगह बंचेस हैं. हमें यहाँ पे 2 मीटर्स का एम्ब्रॉयडर्ड बॉर्डर दिया गया है फॉर अंगर का. इट्स रिलेटिवली स्मॉलर बट इट्स वेरी प्रिटी एंड इसका काम भी बहुत बारीक है. वी हैव ब्यूटीफुल एम्ब्रॉयडर्ड दुपट्टा विद 2 साइड्स बॉर्डर और बाकी के 2 साइड्स अलग से प्रोवाइड किए गए हैं. इसके अंदर is on chiffon and it has beautiful 2 sides border. बाकी के 2 sides अलग से provide किए गए हैं. You can see the material, it's chiffon and it's very pretty. Last but not the least, हमें इसके साथ dyed trouser दिया गया है which is on chiffon. ये आसिम जोफा की बहुत ही खूबसूरत luxurious chiffon के ऊपर आपको dyed trouser दिया गया है. So don't wait any longer. Go on to Asim Jofa's website and order this beautiful lehenga from its Vasl-e-Yaar collection.